हाँ तो भाइयों, ये 4 पीस सेमी एडल्ट बजरी के पट्टे है ये, जो मेरे एक भाई के पास गए हैं। काफ़ी अच्छी क्वालिटी में है ये, देख सकते हैं। अगर किसी भाई को चाहिए कोई सा भी एग्जॉटिक बर्ड, बजरी कॉकटेल या लव बर्ड, कोई सा भी एग्जॉटिक बर्ड, तो आप हमको कांटेक्ट कर सकते हैं। मेरा नंबर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और चैनल के अबाउट में मिल जाएगा। ये हम कार्टून करके इस चीज़ को हम भेजे हैं, कार्टून में पैक करके, काफ़ी अच्छी पैकिंग के साथ भी भेजते हैं। तब तक चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक